हेलो दोस्तों, जय माता दी। आपके अपने YouTube चैनल रोगी काय पर आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आप सबको नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करे। आज हम जानते हैं कि गर्भ अवस्था में सूखी खांसी होने के क्या कारण होते हैं और साथ ही किन घरेलू उपायों से उसे ठीक भी किया जा सकता है। गर्भ अवस्था में सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है। महिलाओं को एलर्जी की समस्या से भी सूखी खांसी हो सकती है। महिला को किसी खाने की चीज से एलर्जी होती है तो उन्हें सेवन से सूखी खांसी हो सकती है। जैसे ही गर्भवती महिला एलर्जी वाली चीज खाएगी तो सांस लेने में तकलीफ होगी और खांसी होने लगेगी। अस्थमा, अगर गर्भवती महिला को अस्थमा की समस्या है तो भी खांसी हो सकती है। ड्राकोस्पाइजम, जिन महिला को पहले से ब्रांकाइटिस की समस्या होती है उन्हें भी गर्भ अवस्था में सूखी खांसी हो सकती है। किसी ड्राकोस्पाम कीड़े के काटने या किसी खाने की चीज से एलर्जी होने से ये हो सकता है। गर्भ अवस्था में राइनाइटिस, यह एक ऐसी समस्या है जो गर्भवती महिलाओं को ही होती है, जिस कारण उन्हें खांसी होने लगती है। गर्भ अवस्था के दौरान एस्ट्रोजन हार्मोन का स्तर बढ़ता है, जिस कारण कभी कभी नाक की स्लेजम झिल्ली में सूजन आ जाती है। इस कारण गला बैठ जाता है और सूखी खांसी हो सकती है। गर्भ अवस्था के दौरान सूखी खांसी के लिए घरेलू उपाय जानते हैं, जिससे समस्या को राहत पा सके। गर्भ अवस्था के दौरान सूखी खांसी के घरेलू उपचार जानते हैं। पर्याप्त नींद, अच्छी नींद कई बीमारियों का इलाज है। अगर आप सूखी खांसी होती है तो जितना हो सके आराम करें और पर्याप्त नींद ले। नींबू पर थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालकर चाटने से आपको सूखी खांसी से राहत मिल जाती है। अदरक, खाने के साथ अदरक के 1-2 टुकड़े खाना आपके लिए फायदेमंद हो सकते हैं। तुलसी और शहद, तुलसी के पत्ते पीसकर इसमें शहद मिलाएं और इस पेस्ट को खाएं। सूखी खांसी से राहत पाने के लिए इसका सेवन रोजाना करें। प्याज और शहद, प्याज के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर और इसका सेवन करें, सूखी खांसी से राहत मिल जाएगी। संतरे का जूस, संतरे का जूस भी सूखी खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। इसमें विटामिन सी होता है जो आपको रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। नींबू और गर्म पानी, अगर आपको सूखी खांसी से राहत नहीं मिल रही है तो आप गुनगुने पानी में आधा नींबू डालकर उसको पिए, इससे आपको जरूर फायदा होगा। जय माता दी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और सभी दोस्तों में वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। यदि आपको अपना YouTube चैनल निरोगी काया पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जो लोग मुझसे नए जुड़े हैं उनका आपके अपने YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप इसी तरह मुझे सपोर्ट करें क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है। सुखी रहे, निरोगी रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।